मैं एक फार्मासिस्ट हूँ और मैं आपकी बीमारी के बारे में बताना चाहता हूँ। इसको देख लीजिए अच्छे से। ये कोडी स्टार डीएक्स सिरप है, जो कि खांसी में काम आता है। आजकल सर्दी के मौसम में इंसान को खांसी हो जाती है। ये सूखी खांसी के लिए है। इसका 10 ml सुबह 10 ml शाम पीता रहे और 15 से 20 मिनट के बाद पानी पिए। पानी तुरंत ना पिए। और अगर किसी को बलगम की खांसी है तो वो हमारे कमेंट बॉक्स में आकर के उसके बारे में भी दवाई के पूछ सकता है।